हाय फ्रेंड्स, मैं हूं रचिता और आप सबका मेरे चैनल रचिता की रसोई में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप सबके लिए एक ऐसी चीज़ लेके आई हूं जो 100% काम करती है। तो यहाँ पे ये अदरक है, हम इसी का बनाएंगे। तो मैं उससे पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। तो इसे बच्चे और बूढ़े सब ले सकते हैं, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि हम अदरक का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप ले सकती हैं और इसे हमें कम से कम 4 से 5 बार लेना है। और इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, इससे आपकी खांसी 24 से 30 घंटे में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये मैं हमेशा अपने घर में यूज करती हूँ, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। एक बात और कि अगर आपको अदरक से किसी भी तरह की प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए। तो आइए अब बनाना शुरू करेंगे हम। सबसे पहले उसके लिए हमें अदरक का एक टुकड़ा चाहिए 1 इंच का। तो मैं यहाँ ली हूँ, इसे अच्छी तरह से छील ली हूँ मैं। इसे बारीक काट लेना है हमें सबसे पहले। तो काट लेते हैं हम इसे, बिल्कुल बारीक काट के लेना है हमें। इस तरह से काट लेंगे हम इसे। और ये किसी भी तरह की खांसी के लिए इस्तेमाल होता है। बस काट ली हूँ मैं, इतना बच गया है, इतने की ही ज़रूरत है हमें। तो बनाना शुरू करेंगे हम। तो इसके लिए मैं एक बड़ा सा चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास है तो फिर आप उसका इस्तेमाल कीजिए, अगर नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप किसी कटोरी का इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इसे मैं गैस पे रख दी हूँ गर्म होने के लिए। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे करके रखना है हमें। यहाँ पे मैं 1 चम्मच घी का इस्तेमाल करूँगी। तो घी डाल देते हैं इसमें। अब जो अदरक काट के हम लिए हैं उसको डाल लेंगे इसमें। इसे अच्छी तरह से हमें पका लेना है, बिल्कुल लाल करके पका लेंगे हम। मैं अपने घर में हमेशा इसी का इस्तेमाल करती हूँ, दवाई का कम इस्तेमाल करते हैं हम। और ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। बस इसे लाल कर लेते हैं अच्छी तरह से चलाते हुए। इतना जो अदरक मैं ली हूँ इसे 2 बार हम खाएंगे। इसे दिन में 4 टाइम लेना है हमें। तो बस इसे दवाई की तरह ही हम लेंगे, 1-1 चम्मच करके। और इसे आप जब भी लीजिए तो थोड़ा सुसुम करके ही लीजिए। तो अदरक हमारा भून चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह का चाहिए। अब मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे 1 चम्मच मिश्री ले रही हूँ। मिश्री जो पूजा करने के लिए हम यूज करते हैं उसे डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से गलने तक मिक्स करेंगे हम। इसमें चीनी का आप इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करें कि उससे उतना असर नहीं आएगा। आप मिश्री ही डालिए और आप इसका असर देखेंगी कि आपका 25 से 30 घंटे के अंदर आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो चुकी है बिना किसी दवाई के। तो बस ये मिक्स होने ही वाला है हमारा। तो ये लीजिए, मिश्री भी मिक्स हो चुकी है। मैं गैस को ऑफ कर दूंगी। इसे निकाल लेंगे हम एक बर्तन में। तो बस लीजिए, तैयार हो चुकी है। ये बहुत ही असरदार है, तो आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए। तो अगर आपको मेरी ये चीज़ अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।